मौसम बदल रहा है और ये सर्दी खांसी का ना रामबाण इलाज है। इसको ट्राई करोगे ना सच में बहुत इफ़ेक्टिव है। बनाना भी बहुत आसान है, सिंपल सा है। बस 1.5 कप पानी लेना है, उसमें थोड़ी सी अदरक डालनी है और हल्दी डाल के उबालना है कि 1 कप रह जाए। फिर जैसे गैस उबल जाएगा ये, उसमें गैस बंद करके नींबू डाल देना है। छोटा सा नींबू डालना, अगर ज़्यादा खट्टा ले सकते हो तो थोड़ा एक्स्ट्रा डालना। फिर उसके बाद इसमें शहद डाल के पीना, बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है। एक बार ट्राई करना, दिन में 2 बार पीना, काफ़ी आराम मिलेगा। तो ट्राई करो और रेसिपी पसंद आए तो शेयर करना मत भूलना। बाय बाय।